नमस्कार, आप देख रहे हैं गौड़ दर्शन न्यूज अब्लिक पूर्वांचल सवेरा न्यूज। हम आपको सीधे ले चलते हैं अंबेडकर नगर में, जहां तहसील दिवस संपूर्ण समाधान दिवस का आयोजन आलापुर बसुधा सिंह सभागार में आज हो रहा था, जिसमें कि वीडियो जहांगीरगंज क्या करते हुए नजर आ रहे हैं, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। वह किस तरह से संपूर्ण समाधान मौके पर नज़ारा आपको देखने को मिल रहा है। संपूर्ण समाधान दिवस आम जनता के सुनवाई के बजाय सिर्फ आंख मूंद कर फर्राटा ये दिखाई दे रहे हैं मौके पर। इस कार्यक्रम में, इस संपूर्ण समाधान दिवस के अवसर पर अपर पुलिस अधीक्षक श्यामदेव बिंद, उप जिलाधिकारी सुभाष सिंह, क्षेत्राधिकारी आलापुर प्रदीप सिंह चंदेल और तहसीलदार आलापुर पद्मेश श्रीवास्तव, बीडीओ जगन्नाथ चौधरी के साथ तमाम अधिकारी कर्मचारी मौके पर मौजूद रहे। वहां पर जन सुनवाई के दौरान क्या हुआ, सीधे हम वहां चलते हैं। आप देखिए अंबेडकर नगर से रामू गौड़ की रिपोर्ट के साथ कैसे फर्राटा, कैसे खर्राटा मार रहे हैं अधिकारी कर्मचारी। यह क्या फरियादियों की फरियाद सुनेंगे। अंबेडकर नगर से रामू गौड़ की रिपोर्ट के साथ जय हिंद। Surrender.